बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंजाब में शुरू होने वाली मानसून की शदीद मूसलाधार बारिशों के हवाले से ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक पहला बारिशों का सिस्टम पंजाब में दाखिल हो चुका है, जो 7 अगस्त की शाम रात तक जारी रहेगा। ताहम 9 तारीख से नया तूफ़ानी सिलसिला मुल्क में दाखिल होगा, जिसकी वजह से पंजाब के 100% इलाकों में बारिशों के इम्कानात हैं। आने वाले 3 रोज़ के दौरान पंजाब के बहुत से इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। दोपहर के बाद और रात की औकात में गरज चमक के तूफ़ान बनते रहेंगे और चकवाल, मियांवाली, मंडी बाउद्दीन, गुजरांवाला, नारोवाल, लाहौर, शेखुपुरा, फैसलाबाद, सरगोदा, बक्कर, मियांवाली, अटक और शुमाल मशरक़ी, बालाई और वस्ती पंजाब के तमाम इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और लहिया, टोबर, एक सिंह, लोधरा, मुल्तान, डेरा गाजी खान, रहीमार खान, सादिकाबाद, राजनपुर, बावलनगर, बावलपुर समेत पंजाब के शुमाल मशरक़ी पट्टी पर ज़बरदस्त और शदीद बारिशों का इम्कान है। इंडियन बॉर्डर से मुल्क तमाम इलाकों में रोज़ाना की बुनियाद पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि 8 से 14 अगस्त के दौरान पंजाब के 100% इलाकों में शदीद बारिशों का इम्कान है, जिसकी वजह से बहुत से इलाकों में अर्बन फ्लडिंग, नदी नालों में दुर्गंधनी और नशेबी इलाके ज़ेर आबन का खतरा है। डेरा गाजी खान समेत मुल्क का तमाम इलाकों में शदीद बारिशों का इम्कान है। मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत शुमाल मशरक़ी और बालाई पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में तूफ़ानी बारिशों से सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का खतरा है।